कभी सोचा है कन्नूर में एक ऐसी जगह भी है जहाँ जंगल, बर्ड्स, बटरफ्लाइज और प्योर नेचर का परफेक्ट वाइब मिलता है। वेलकम टू आरलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। वेस्टर्न घाट्स के बीच बसा ये हिडन जेम डेंस फॉरेस्ट, फ्रेश एयर और पीसफुल सराउंडिंग के लिए जाना जाता है। यहाँ आपको नेचर का रियल फील मिलता है और ट्रैकिंग या वाइल्ड लाइफ एक्सप्लोरेशन के लिए ये परफेक्ट स्पॉट है। बर्ड्स वॉचिंग के लिए भी ये जगह अच्छी मानी जाती है क्योंकि यहाँ काफ़ी बर्ड्स और बटरफ्लाइज देखने को मिलते हैं। सो अगर आपको काम, ग्रीनरी और जंगल वाइब पसंद है तो आलम डेफिनेटली विजिट करने जगह है।